जंगल के कोने में बंदर ने सोचा, अब कुछ करूं, बस यूं ही न रोना। आम तो पक गए, खुशबू बढ़ी, क्यों ना खोलूं मैं जूस की दुकान अभी। चटपट उसने ठेला सजाया, पीले आमों का जूस बनाया। लेकिन पहला दिन था सुनसान, ना भालू आया, न खरगोश महान। बंदर ने फिर एक तरकीब लगाई, आम की मीठी खुशबू हवा में उड़ाई। सूंघते सूंघते जानवर आ पहुंचे, हाथी मस्त हाथ हिलाते दौड़े। सबने पिया ठंडा मीठा रस, बंदर भी झूमे, लगा जीत का बस। अब तो जंगल में चर्चा यही, बंदर के जूस जैसा स्वाद नहीं कहीं।